टूट गया। अरे बचाओ, अरे मर गया, बचाओ भाई बचाओ। अरे मेरा भाई टूट गया, बचाओ बचाओ। संगम नगरी प्रयागराज में लगने जा रहे कुंभ मेले को दिव्य व भव्य बनाने के लिए योगी सरकार पुरजोर कोशिश में जुटी है, तो वहीं करोड़ों की संख्या में आने वाले श्रद्धालुओं की भीड़ को देखते हुए मेले की सुरक्षा के भी चाक चौबंद व्यवस्था की जा रही है। इसी के तहत आज मेला क्षेत्र के अरैल इलाके में सोमेश्वर घाट मंदिर के पास मॉक ड्रिल किया गया, जिसमें मंदिर के पास टेररिस्ट अटैक और आईडी ब्लास्ट किया गया, जिसकी पहली सूचना पर पहुंचने वाले टीमों में लोकल पुलिस एसडीएम के साथ अन्य टीमों ने पहुंचकर रिस्पांस किया। उसके बाद दूसरी टीम स्वास्थ्य विभाग, पीडब्ल्यूडी, विद्युत विभाग ने रिस्पांस किया। तीसरे नंबर पर बीएसएफ, सीआरपीएफ, एसटीएफ, स्नीफर डॉग समेत अन्य सुरक्षा एजेंसियों ने रिस्पांस दिया। बीएसएफ और लोकल पुलिस की टीमों ने मॉक ड्रिल के दौरान मंदिर को चौतरफा घेर कर सुरक्षा व्यवस्था का जायजा लिया। इस दौरान दुनिया के सबसे बड़े धार्मिक मेले की सुरक्षा के लिए बीएसएफ, पीएसी के जवानों के साथ एनडीआरएफ की टीम के अलावा अन्य टीमों ने संयुक्त रूप से मॉक ड्रिल किया। एडिशनल एसपी पुलेंदु सिंह ने प्रयागराज कुंभ मेले में बताया कि किसी घटना से निपटने के लिए कमांडो दस्ते के अलावा अन्य सुरक्षा व्यवस्था की टीमों ने कुंभ मेले में मॉक ड्रिल कर सुरक्षा का जायजा लिया। इस दौरान सुरक्षा से जुड़े सभी जवान अत्याधुनिक हथियारों से लैस रहे। मेले से पहले मॉक ड्रिल करते कमांडो दस्ते व अन्य टीमों के साथ इनके असलहों को देखकर हर कोई अचंभित रहा कि कहीं कोई वारदात तो नहीं हुई, लेकिन ये कुंभ मेला की सुरक्षा टीम का मॉक ड्रिल मुआयना था। इस मौके पर एडिशनल एसपी मेला पुलेंदु सिंह ने बताया कि कुंभ मेला 2019 को लेकर सुरक्षा के चाक चौबंद इंतजाम किए जा रहे हैं। उन्होंने बताया कि हमारी सुरक्षा से जुड़ी टीमें किसी भी घटना की सूचना पर पलक झपकते पहुंचकर उस पर कार्रवाई करने में सक्षम है। आज कुंभ मेला की सुरक्षा व्यवस्था को चेक करने के लिए हम लोगों ने एक मॉक ड्रिल किया, जिसमें एक टेररिस्ट अटैक और आईडी ब्लास्ट की घटना को प्लान किया गया था। सोमेश्वर महादेव मंदिर के आसपास ब्लास्ट की सूचना पर हमारे जो फर्स्ट रिस्पॉन्डर हैं, लोकल पुलिस, लोकल एसडीएम, लोकल विभाग, उन लोगों ने रिस्पॉन्ड किया। दूसरे नंबर पर जो डेलिबरेट रिस्पॉन्डर्स थे, खासतौर पर हेल्थ डिपार्टमेंट, पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट, बिजली विभाग, इन लोगों ने अपना रिस्पॉन्ड किया। थर्ड नंबर पे जो स्पेशलाइज एजेंसीज हमारी हैं, खासतौर पे बीएसएफ है, सीआरपीएफ है, एटीएस है, एंटी सबोटाज चेकिंग है, स्निफर डॉग्स हैं, बीडीडीएस टीमें हैं, उन्होंने अपना रिस्पॉन्ड किया। बीएसएफ ने और लोकल पुलिस ने मंदिर के पास जाके पहला रिस्पॉन्ड दिया है और उन्होंने उस एरिया को घिरवा लिया है। बीएसएफ ने आउटर कार्डन कवर कर लिया, हमने चेकिंग करा ली, अन्य कोई कहीं आईडी ब्लास्ट नहीं पाया गया। इस तरह से ये मॉक ड्रिल में सभी एजेंसियों ने अपना रोल अपना प्ले किया। एनडीएमए के हमारे ऑफिसर्स हैं जो इसको पूरा ऑब्जर्व कर रहे हैं, वो पर्यवेक्षक हमारे हैं और ऑब्जर्वेशन 2:30-3 बजे के आसपास वो हमें बताएंगे। जो भी कमियां इस ड्रिल में पाई जाएंगी उनको हम तुरंत इम्प्रूव करेंगे, ताकि फर्दर अगर कोई ऐसा सामना करना पड़े तो कोई चूक न होने पाए। विशेष तौर पे लोकल पुलिस, पीएससी, बीएसएफ, सीआरपीएफ और सिक्योरिटी हेडक्वार्टर की एटीएस और एंटी सबोटाज टीमें और बीडीडीएस की टीमें शामिल हैं। खबर जगत 24 न्यूज प्रयागराज से पंकज यादव की रिपोर्ट।